हाँ तो भाई सीन कुछ ऐसा बना, सुबह सुबह हुआ मेरा मूड कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाने का। मौसम भी बड़ा मजे का था। मैंने मिलाई अपने दोस्तों को कॉल, आगे साले बुकड़ों का वही जवाब, अबे अब्बा पैसे नहीं है। खैर साले बेशरम फिर भी पहुंच ही गए फौरन। फिर मैंने सोचा यार कोई ऐसी जगह निकालो जो जेब पे भारी भी ना पड़े और मज़ा भी आ जाए। तो हमने निकाली फिर गाड़ी और निकल गए सीधा एयरपोर्ट से ठट्टा वाले रोड पर। और पहुंच गए इस लोकेशन पर जो कि मशहूर है छोटा नूरानी के नाम से, जो कि बड़ी पुरसकून और हसीन जगह है। तो इंतज़ार किस बात का, आप भी अपना मोबाइल निकालो और मैप पे लोकेशन लगा और फिर इस हसीन मंजर का लुत्फ़ उठा लो, इससे पहले कि ये जगह आम हो जाए और आपके जाने का मज़ा